हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम जानेंगे सर्दी, खांसी और जुकाम के घरेलू नुस्खों के बारे में। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए आप अपनी किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों की मदद ले सकती हैं। चलिए जानते हैं सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर किन घरेलू नुस्खों को अपनाना चाहिए। अदरक की चाय औषधीय गुणों से भरपूर अदरक की चाय आज कई भारतीय घरों की पहली पसंद है, जिनके दिन की शुरुआत अदरक की चाय की चुस्कियों से होती है। ये पीने में जितनी स्वादिष्ट है, उतनी ही सेहत के लिए फायदेमंद भी है। इसके सेवन से आप सर्दी, खांसी व जुकाम जैसी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। आंवला का सेवन खांसी के लिए आंवला काफ़ी असरदार माना जाता है। बता दें कि विटामिन सी से भरपूर आंवला ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने के अलावा सेहत के लिए कई प्रकार से लाभकारी है। अपने खाने में आंवला शामिल कर आप एंटीऑक्सीडेंट्स का सोर्स बढ़ा सकते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करने में मदद करता है। शहद का सेवन कई तरीके से किया जाता है, जो सेहत को कई तरह से फ़ायदा पहुंचाता है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या हो रही है, तो ऐसे में अदरक के साथ शहद का सेवन करें। इससे जुकाम पर काफ़ी जल्दी असर होता है। खांसी के लिए रामबाण दवा है तुलसी। खांसी की दवा के रूप में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्तों का रस निकाल कर पिएं। ये काफ़ी फायदेमंद है। ये खांसी ठीक करने का काफ़ी कारगर उपाय है। एलोवेरा, बड़ों की खांसी हो या बच्चे की खांसी, सभी में एलोवेरा का रस और शहद का मिश्रण काफ़ी असरदार है। यह खांसी की बहुत लाभकारी दवा मानी जाती है। अलसी की मदद से आप सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आप अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस व शहद मिलाएं। इस मिश्रण का सेवन खांसी से आराम दिलाता है। हल्दी दूध, यह ड्राई थ्रोट संक्रमण और ज़्यादातर प्रकार की खांसी के लिए अच्छा काम करता है। इसके अलावा हल्दी को डाइट में शामिल करने पर इम्यूनिटी बढ़ाने और बीमारी से बचाने के लिए जाना जाता है। 1 गिलास गर्म हल्दी वाला दूध पिएं और आपका गला कुछ ही समय में ठीक हो जाएगा। सेब का सिरका, बता दें कि सेब का सिरका कई घरेलू उपाय में इस्तेमाल किया जाता है। सेब का सिरका खांसी की बहुत अच्छी दवा है। 1 हिस्सा कच्चा बिना छना हुआ सेब का सिरका और 2 हिस्से ठंडा पानी मिलाकर 2 पट्टियां भिगोएं। इन्हें निचोड़कर एक को माथे पर और एक को पेट पर रखें। 10-10 मिनट के बाद पट्टियां बदलते रहें। इस प्रक्रिया को बुखार कम होने तक दोहराएं। गुनगुना पानी, सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर गुनगुना पानी ही पिएं। दरअसल गुनगुना पानी आम सर्दी, खांसी और गले में खराश से लड़ने में मदद करता है। गुनगुना पानी गले में सूजन को कम करता है और शरीर से इन्फेक्शन को बाहर निकालता है। अदरक और नमक का एक साथ उपयोग कर आप सर्दी, खांसी व जुकाम से राहत पा सकते हैं। इसके लिए आप अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। अब एक एक कर इसे खाएं। इससे रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु भी मर जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।